चुप जाओ चुप जाओ। खान का फोटो आना चाहिए भाई, ये थोड़ी सी बना लूँगा मैं, कुछ कहीं दिखाऊंगा मैंने मेरे को। वीडियो बनाने का इतना शौक है ना। ये काटता हूँ, नहीं कर रहा है। अरे यार उसे गला दो यार, चला जाएगा अंदर वो। समीर, हाँ। वार्सल पे ही टिका है वो।